अगर आपका सीलिंग फैन अजीब आवाज कर रहा है तो नया पंखा खरीदने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। सिर्फ 2 मिनट में इस समस्या को ठीक किया जा सकता है। सबसे पहले बिजली का मेन स्विच बंद करें। अब फैन के सभी ब्लेड स्क्रूज को अच्छी तरह टाइट करें, क्योंकि ज्यादातर मामलों में आवाज ढीले स्क्रू की वजह से आती है। इसके बाद फैन की ब्लेड और मोटर पर जमी धूल को अच्छी तरह साफ करें। अगर आपके फैन मॉडल में लुब्रिकेशन की सुविधा है तो मोटर शाफ्ट पर 2-3 बूंद मशीन ऑयल डालें। अब फैन को चालू करके देखिए, आवाज पहले से काफी कम हो जाएगी और फैन बिल्कुल स्मूथ चलेगा। ऐसी ही आसान इलेक्ट्रिकल रिपेयर टिप्स के लिए अभी फॉलो करें और कमेंट में बताइए कि अगली वीडियो किस रिपेयर पर चाहिए।